माड़ी आसुची भयंकर स्थिति पृथ्वी जाउची प्रलय आड़कू मनुष्य समाज पाई 2022 हेब प्रलयंकारी नष्ट करिब अनेक धन जीवन तेबे 2022 को नहीं देश पाई कौन रही भविष्यवाणी आसतु जानिबा तेबे ता पूर्व सब्सक्राइब करिनंतु ओडिया टीवी दुनिया को एवं पाखरे आसुथिबा बेल आइकन टी को प्रेस करिनंतु तेबे वर्ष 2021 सरिबा को आउ किछि दिन बाकी अछि एही वर्ष आउ किछि दिन रे हेब इतिहास नुआ वर्ष 2022 आपणक पाई नुआर आशा किरण आनिबा सह नुआ स्वप्न एवं नुआ सफलता नहीं आसु एहा ही आपणक पाई जगन्नाथ निकट में प्रार्थना तेबे 2021 शेष होबाक आसिलानी आ 2022 को स्वागत करिबा पाई लोके दिन कणिबा आरंभ करदेलेनी तेबे आज आमे आपनकु जणाइबु केमिति रहिबो आपणकर वर्ष 2022 नूतन वर्ष आम देश भारत पाई केमिति रहिबो जानंतु एही भविष्यवाणी तेबे फ्रांस रो चर्चित एस्ट्रोलॉजर नोस्ट्राडामस विषय तो आपण माने समस्त जानिथिबे से अनेक सह वर्ष तले एक बही लिखिथिले जेउथिरे दुनियार भविष्यवाणी करा जायथिला जेउथिरे अनेक किछि सत मध्य प्रमाणित होईछि से नूतन वर्ष 2022 को नै मध्य एमिति किछि भविष्यवाणी करिसंती जहा विषय जानिले आपणकर होश उडी जिवो आमे आपनको एठार कहिबु तांको भविष्यवाणी भितरे कोन सब रहिछि जहा दुनिया रे आगुकू हेबाकू जायछि तेबे आसंतु जानिबा तेबे प्रथम भविष्यवाणीटी हेउछि दुनिया रे फाटिबो परमाणु बोमा नोस्ट्राडामस मुताबक आसंता वर्ष दुनिया रे बहुत खतरनाक परमाणु बोमा विस्फोरण हेबो फल यह द्वारा बाहरी रेडिएशन कारण दुनियार जलवायु संपूर्ण परिवर्तन हो बड़ बड़ ग्लेसियर तरलिबाकू लागिबो यह द्वारा समुद्र तलर जलस्तर बढ़ी जहाँ द्वारा अनेक द्वीप एवं छोट देश समुद्र पानी रे बुड़ीजिबे सेहीपरि रेडिएशन कारण अकाल मृत्यु रे भी लोकंकर जीवन जीव एवं लोक माने अनेक दुरारोग शिकार हेबे यहाँ पर दुनिया 3 दिन पर्यंत हो अंधार भविष्यवाणी मुताबक वर्ष 2022 बहुत खतरनाक हेब समस्त अनेक देश मध्य युद्ध हेब जो बहुत संख्यार लोकंकर मृत्यु हेब एही समय एमिति एक प्राकृतिक घटना घटिब जो दुनिया 3 दिन पर्यंत अंधार छाईजिब एहा द्वारा दुनियार देश देश मध्य आरंभ होइतिबा युद्ध अचानक होइजिब बंद 3 दिन पर जेतबळे दुनिया आलोकित करिबो सेतबळे आधुनिकतार अंत होइजिबो एवं मानव जाति पुणी थरे पाषाण जुगरे पहुंचिबो एहा परे पृथ्वी रे बाडे हेबो एस्ट्रॉइड नोस्ट्राडामस को भविष्यवाणी मुताबक वर्ष 2022 रे पृथ्वी एक बड़ उल्कापिंडर सामना करने पड़ो आसंता वर्ष बाहर ग्रह ठार भांगी एक एस्ट्रॉइड बहुत द्रुत गति आसी पृथ्वी रे बाड़े हेबो एवं सही एस्ट्रॉइड पृथ्वीर वायुमंडल रे प्रवेश करी महासागर रे खसिबो सही एस्ट्रॉइड रो साइज एते बड़ हेबो जे जेउथिरे महासागर रे सुनामी उठी आसीबो एहा द्वारा आखपाख देश तटीय अंचल संपूर्ण भावे नष्ट होई जिवो एवं हजार हजार लोकंकर जीवन जीव यहाँ पर मानव जाति उपरे हेबो एआई रो आक्रमण भविष्यवाणी रे दाबी करा जायछि जे वर्ष 2022 रे मनुष्य द्वारा तैयारी करा जायथिबो कंप्यूटर एवं रोबोट मानव जाति उपरे भस्मासुर बनिजिवो एमिति रोबोट मनुष्यर मस्तिष्क उपरे नियंत्रण करिवार क्षमता रखुथिबो एही रोबोट बहुत जल्दी बेकाबू होइजिवो एवं पृथ्वीरु संपूर्ण मानव जाति को नष्ट करदेबो सेही भली लोकंकु भोगिबाकू पड़िबो महंगा तेबे नोस्ट्राडामस भविष्यवाणी अनुसार आसंता वर्ष दुनियार अर्थव्यवस्था रे बहुत परिवर्तन आसिबो आसंता वर्ष बिटकॉइन एवं सुना रूपा को ही संपत्ति बोली धराजिबो अमेरिका डॉलर रे बहुत ह्रास देखा मिलिबो दुनियार दर वृद्धि बहुत अधिक बढ़िजिबो जहा द्वारा लक्ष लक्ष गरीब अनाहार उपास कारण जीवन हराइबे तेबे एही भली किछि अघटन घटिबाकू जाउछि 2022 रे तेबे देखा जाऊ आगामी दिन रे एही भविष्यवाणी केते दूर सत होछि तेबे आपनकर मतामत कोन होछि 2022 वर्ष को नै निश्चित कमेंट सेक्शन में जणांतु आगु कोही भली वीडियो देखिया पई चाहुथिले सब्सक्राइब करिनतु ओडिया टीवी दुनिया को वीडियो को लाइक एवं शेयर करंतु से पर्यंत नमस्कार।